यात्री कृपया ध्यान दें, प्लेटफॉर्म नंबर 1 पर आने वाली गाड़ी कल्याण जाने वाली धीमी लोकल है। ये गाड़ी सभी स्टेशनों पर रुकेगी। मे आई हैव योर अटेंशन प्लीज। द ट्रेन अराइविंग ऑन प्लेटफॉर्म नंबर 1 इज स्लो लोकल फॉर कल्याण। चलो चलो घुसो घुसो अंदर, चलो धक्का मारो। प्लेटफॉर्म नंबर 1 पर आई हुई गाड़ी पुणे जाने वाली मुंबई पुणे सुपरफास्ट दुरंतो एक्सप्रेस है। मे आई हैव योर अटेंशन प्लीज। द ट्रेन गोइंग टू पुणे मुंबई पुणे सुपरफास्ट दुरंतो एक्सप्रेस इज ऑन प्लेटफॉर्म नंबर 1। प्लेटफॉर्म नंबर 5 पर आई हुई गाड़ी गरीब रथ जबलपुर के लिए रवाना होने वाली है। कृपया ध्यान दें, प्लेटफॉर्म नंबर 6 पर खड़ी हुई मालगाड़ी 7:15 पर रवाना होगी। धन्यवाद। चाय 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 बोलो। हाँ कटलेट्स, कटलेट्स बोलो कटलेट्स। May I have your attention please? The train on platform number 5 is Garib Rath Express for Jabalpur. यात्री कृपया ध्यान दें, कलकत्ते जाने वाली गीतांजलि एक्सप्रेस प्लेटफॉर्म नंबर 2 से रवाना होगी। May I have your attention please? The train going to Kolkata Gitanjali Express will run from platform number 2. एक कल्याण, 2 नंबे वाले, 2 अमरनाथ। यात्री कृपया ध्यान दें, प्लेटफॉर्म नंबर 9 से इंजन नंबर 6604 में तकनीकी खराबी के कारण ये इंजन रद्द की जा चुकी है। दिल्ली के लिए तेजस सुपरफास्ट एक्सप्रेस ट्रेन प्लेटफॉर्म नंबर 8 पर खड़ी है। मे आई हैव योर अटेंशन प्लीज। द ट्रेन फॉर दिल्ली तेजस सुपरफास्ट एक्सप्रेस इज ऑन प्लेटफॉर्म नंबर 8। प्लेटफॉर्म नंबर 7 से नई ट्रेन मुंबई सुंदरबन एक्सप्रेस रवाना होने के लिए तैयार है।